जब एक वुडपेकर अपनी चोंच को पेड़ में मारती है तो 1400 जी का फोर्स लगता है। ये इतना होता है कि अगर इसे इंसानों से कंपेयर किया जाए तो 9 जी में ही इंसान को चक्कर आ जाते हैं और ये वुडपेकर अपनी चोंच को 1 सेकंड में 20 बार तक पेड़ में मार सकती है। लेकिन यह पक्षी ऐसा क्यों करते हैं? दरअसल इसके पीछे 3 मुख्य कारण हैं। यह पक्षी पेड़ों में छेद करके अपने लिए घोंसला बनाती है और सूखे पेड़ों के कीड़ों को खाती है और सबसे जरूरी सर्दी के लिए भोजन का भंडारण करती है। यह अकॉर्न इकट्ठा करके उन्हें पेड़ में सुरक्षित रूप से ठोक देती है। हालांकि गिलहरियां अक्सर यह भोजन चुराने की कोशिश करती हैं, जिससे बचने के लिए वुडपेकर उन्हें भगाती है। और रही बात सुरक्षा की, तो इनकी लंबी जीभ जी फोर्स को अब्सॉर्ब करके इनके दिमाग को चोट लगने से बचा लेती है।